मकबरी एलएस एक प्रिस्क्रिप्शन कफ सिरप स्लैश एक्सपेक्टोरेंट दवा है जिसका उपयोग बलगम, म्यूकस वाली खांसी और सांस की दिक्कतों के इलाज में किया जाता है। मकबरी एलएस एक संयोजन दवा कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसमें ये तीन मुख्य घटक होते हैं। आम्बक्सोल बलगम थूक को पतला करके निकालने में मदद करता है। म्यूकलिटिक लेवज़ाल्ब्यूटामॉल श्वासनली की मांसपेशियों को आराम देकर सांस की नली को चौड़ा करता है। ब्रोंकोदिलेटर